देखो देखो दोस्तों, यकीन नहीं होगा कि मार्केट में गजब का गैजेट आया है, जिस गैजेट को हाथ में लगाने से हम स्पाइडरमैन बन जाते हैं। लेकिन इस लड़के को इस वीडियो पर जरा सा भी यकीन नहीं होता है और ये मार्केट से गैजेट खरीद के ले आता है और अच्छे से अनबॉक्सिंग कर लेता है। इसके बाद ये लड़का स्पाइडरमैन का कपड़ा पहन लेता है और इस गैजेट को अंदर बाहर खोलकर हाथ में पहन लेता है। इसके बाद गैजेट के स्विच को दबाकर मकड़ी के जाल को बढ़ा लेता है और अब एक पेप्सी बोतल को दूर रखकर मकड़ी के जाल में फंसाता है। तो क्या ये बोतल मकड़ी की जाल में फंस पाएगा या नहीं, उसे देखने से पहले अगर आप अपने पापा से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। यार, लड़का मकड़ी जाल को फेंकता है तो सच में स्पाइडरमैन की तरह बोतल जाल में फंसकर बोतल नजदीक आ जाती है।